Hello students, welcome to your own channel. Today we are going to discuss our next topic in chapter 2, that is double fertilization and endosperm formation. As we discussed in our previous class about the pollen pistil interaction, that how pollen interact with pistil, how it communicate with pistil. And yesterday we discussed about that pollen tube comes to the pistil through the micropylar end, which is and the pollen tube is carrying male gametes. So today we are going to discuss about double fertilization, that how fertilization takes place in plants and why we call it double fertilization. Every time question is asked from this topic, generally examiner repeat this question again and again, that what is double fertilization. So it is going to be very important for your board exam. You have to prepare it very well. So first of all we will discuss about that what is fertilization. Sabne fertilization ke bare mein padha hai 10th class mein, syngamy ke bare mein padha hai. So what is fertilization and what is syngamy and what is difference between them, or they are similar? So let's discuss this. So fusion of male gamete with female gamete to form zygote is called fertilization or syngamy. I have written in bracket syngamy. मैंने लिखा है, ऐसा लग रहा है कि दोनों चीज़ें और में आती हैं, कि सेम चीज़ है, बट इट दीज थिंग्स आर नॉट सेम. लेट मी क्लियर टू यू क्लियरली दैट फ्यूजन ऑफ मेल गैमेट विद फीमेल गैमेट. मेल गैमेट व्हेन फ्यूज विद फीमेल गैमेट, दिस स्टेप इज नोन एज सिनगैमी. इट मीन्स फर्टिलाइजेशन इज होल प्रोसेस एंड सिनगैमी इज जस्ट स्टेप और जस्ट पार्ट ऑफ फर्टिलाइजेशन. इट मीन्स व्हेन मेल गैमेट फ्यूज विद फीमेल गैमेट, दैट स्टेप इज syngamy and whole process which takes place is known as a fertilization. So this double fertilization firstly demonstrated by the scientist Nostrin in 1898. Scientist hai jinhone isko firstly demonstrate kiya tha. Now what is siphonogamy? We know ki male gamete jo female gamete tak aata hai usko kon carry karke lati hai, pollen tube carry karke lati hai. Okay, pollen tube is carrying two male gamete and this process is known as siphonogamy. कि एक siphon की help से, एक tube की help से male gamete is coming to female gametes. So let's discuss or let's understand the double fertilization by the help of the diagram. So this is the diagram of an ovule. We have discussed in our previous class that this is the diagram of ovule, and these two are integument number 1 and number 2, outer integument, inner integument, and this is a nucellus. It is a nucellus which is providing the nourishment or nutrition to the developing embryo sac. Okay, so this is embryo sac structure, and what happened to embryo sac structure or what happened in double fertilization, this pollen tube is carrying after pollen pistil interaction and it is carrying two male gamete. Okay, so one male gamete goes to the female gamete or egg cell. Male gamete ek kiske paas jata hai, egg cell ke paas jata hai and fuse it, uske sath fuse kar jata hai. Second male gamete goes to the polar nuclei and fuse with it, wo uske sath fuse ho jata hai. So what you are seeing here, that two male gametes are there, one goes to the egg cell for fusion, second male gamete goes to the polar nuclei for the fusion. So two fusions takes place, two fertilization takes place, that's why the term is given double fertilization. So what happen when one male gamete fuse with the egg cell, then this process is known as syngamy. Isko kya bolte hain? Syngamy. But what happen when one male gamete fuse with polar nuclei? Polar nuclei are two end, they are diploid, do nucleus hai na, and one male gamete one एन और आ गया है, तो यहां पे क्या कंडीशन हो जाती है? सी व्हाट आई विल राइट हियर, दैट वन मेल गैमेट फ्यूज विद टू पोलर न्यूक्लियाई, दिस इज एन एंड दिस इज टू एन कंडीशन. सो व्हेन दे फ्यूज दे फॉर्म अ ट्रिप्लोइड न्यूक्लियस, दिस इज थ्री एन, दिस इज थ्री एन. सो व्हाट हैपन्स आफ्टर फर्टिलाइजेशन, दिस एंटीपोडल्स डीजेनरेट, these synergids also degenerates. What is left? You can see this structure, this is the structure of fertilized embryo sac. It is the structure of fertilized embryo sac. Ki fertilization hone ke baad jo embryo sac ka structure hota hai, this is that structure. So antipodals are degenerate, antipodals degenerate ho chuki hain, inka koi use nahi hai, and synergids are also degenerated, there is no use of synergids also. So what is left?
वन थिंग इज जाइगोट व्हेन हाउ इट वाज फॉर्म्ड वन मेल गैमेट फ्यूज विद अनदर फीमेल गैमेट बोथ आर एन एंड टू एन कंडीशन इज देयर डिप्लॉयड जाइगोट इज फॉर्म्ड then second male gamete go to the central cell or to the polar nuclei as I told you that polar nuclei are 2n and male gamete is n so 2n plus n what is formed 3n and 3n is here PEN primary endosperm nucleus primary endosperm nucleus is 3n it is triploid and then this central cell is known as PEC primary endosperm cell central cell is known as after fertilization primary endosperm cell and polar nuclei when they fuse with male gamete then their name is given primary endosperm nucleus which is triploid what do you mean by triploid condition means three set of chromosomes are there like in haploid single set of chromosome is there represented by single n In case of diploid, double set of chromosome are there, then it is written as 2N. Similarly, 3N is there, triploid means three set of chromosomes are there, primary endosperm nucleus mein aisa hota hai. So, two type of fusion takes place here. One is syngamy, in which male gamete fuse with female gamete. Zygote is their result, zygote banta hai. Second one is when male gamete fuse with the पोलर न्यूक्लियाई विच इज डिप्लॉयड देन 3N कंडीशन इज देयर एंड यहाँ पे इसको हम क्या बोलेंगे ट्रिपल फ्यूजन इट इज नोन एज ट्रिपल फ्यूजन ट्रिपल मीन्स थ्री तो दिस इज ट्रिपल फ्यूजन सो टू टाइप ऑफ फ्यूजन आर देयर ना ट्रिपल फ्यूजन एंड सिंगेमी दैट्स वाई द नेम इज गिवन डबल फर्टिलाइजेशन की दो बार फर्टिलाइजेशन हो रहा है टू टाइम फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस दैट्स वाई नेम इज गिवन double fertilization is it clear to everybody so this was the topic double fertilization after that we will start endosperm formation so is diagram ko hum aise hi rakhenge it will be of use in our next topic then after the double fertilization what happens endosperm is formed बिफोर एम्ब्रियो फॉर्मेशन वी नो कि जाइगोट बन चुका है अब जाइगोट से नेक्स्ट स्टेज एम्ब्रियो आने वाली है बट एम्ब्रियो आने से पहले कुछ और प्रोसेस होती है उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं एंडोस्पर्म फॉर्मेशन एंड आफ्टर द डबल फर्टिलाइजेशन उन इवेंट्स को क्या नाम दिया जाता है फर्टिलाइजेशन हो गई है तो उन इवेंट्स को क्या नाम देंगे पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स पोस्ट फर्टिलाइजेशन फर्टिलाइजेशन इवेंट्स ओके पोस्ट मीन्स बाद में फर्टिलाइजेशन होने के बाद कौन कौन से इवेंट्स होते हैं दीज आर टोटल फोर इवेंट्स आर देयर वन टू थ्री एंड फोर फर्स्ट इवेंट्स टेक प्लेस दैट इज एंडोस्पर्म फॉर्मेशन एंडोस्पर्म फॉर्मेशन सेकेंड वन इज एम्ब्रियो फॉर्मेशन इट इज embryo formation third one is seed formation and fourth is fruit formation okay so these four events we are to discuss jo hamare chapter mein char topic bache hain today we will do endosperm formation kisse banti hai endosperm kisse banta hai primary endosperm nucleus se embryo kisse banta hai it is formed from zygote you can write here from zygote or from PEN okay seed is formed from ovule fruit is formed from ovary is it clear to everybody so endosperm formation is triploid condition embryo formation is diploid condition so one by one we will discuss them in our next classes also but today we are going to discuss endosperm formation how endosperm is formed okay so we will discuss now it and remaining topics we will discuss in our next class so endosperm formation is of mainly three types kitne type ki hoti hai three type ki hoti hai so three types are there first one is
न्यूक्लियर एंडोस्पर्म, न्यूक्लियर एंडोस्पर्म। सेकेंड वन इज सेलुलर एंडोस्पर्म। वन बेनिफिट इज देयर इन बायोलॉजी दैट इट्स नेम इट्सेल्फ टेल इट्स मीनिंग, नेम में ही उसका मीनिंग छुपा होता है, दिस इज द बेनिफिट। एंड थर्ड पार्ट इज नोन एज, थर्ड टाइप इज नोन एज हेलोबियल एंडोस्पर्म, हेलोबियल एंडोस्पर्म। ओके, सो थ्री टाइप ऑफ एंडोस्पर्म फॉर्मेशन आर देयर इन सम प्लांट, दिस एंडोस्पर्म फॉर्मेशन टेक्स प्लेस इन सम प्लांट दिस टाइप एंड इन सम थर्ड टाइप। सो वॉट हैपन्स, एंडोस्पर्म फॉर्मेशन टेक्स प्लेस बिफोर एम्ब्रियो फॉर्मेशन, बिफोर एम्ब्रियो फॉर्मेशन, एम्ब्रियो बनने से पहले एंडोस्पर्म बनता है। व्हाई, अब क्वेश्चन आता है व्हाई इट इज सो, कि एंडोस्पर्म पहले क्यों बनता है एम्ब्रियो से, या एम्ब्रियो पहले क्यों नहीं बनता एंडोस्पर्म से। इट इज द रीजन बिहाइंड दिस इज दैट कि एंडोस्पर्म फॉर्मेशन पहले इसलिए होती है, एम्ब्रियो को नरिशमेंट चाहिए। एम्ब्रियो इज यंग बेबी, वो अपना फूड अपने आप नहीं बना सकता, इट कांट डू फोटोसिंथेसिस और एनी अदर मेथड इट डजंट हैव। सो व्हाट इट डू, फर्स्टली एंडोस्पर्म फॉर्मेशन टेक्स प्लेस, देन एम्ब्रियो फॉर्मेशन टेक्स प्लेस। एंडोस्पर्म प्रोवाइड न्यूट्रिशन और नरिशमेंट टू द डेवलपिंग एम्ब्रियो, तो एम्ब्रियो बनने से पहले उसका फूड मटेरियल रेडी होना जरूरी है, इसीलिए पहले एंडोस्पर्म फॉर्मेशन होती है एंड देन एम्ब्रियो फॉर्मेशन टेक्स प्लेस। सो हाउ एंडोस्पर्म फॉर्मेशन टेक्स प्लेस, दिस प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल डिवाइड रिपीटेडली, ये बार बार डिवाइड होती रहती है, एंड इट्स न्यूक्लियस ऑल्सो, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस ऑल्सो डिवाइड रिपीटेडली, एंड देन वॉट हैपन्स, इट फॉर्म्स एंडोस्पर्म। सो ड्यू टू डिविजन, माइटोटिक डिविजन टेक्स प्लेस इन प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल एंड प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, देन फॉर्मेशन ऑफ एंडोस्पर्म टेक्स प्लेस। एंड एंडोस्पर्म सेल इज फुल ऑफ रिजर्व फूड, जो एंडोस्पर्म होता है इट इज फुल ऑफ रिजर्व फूड, इसके अंदर रिजर्व फूड भरा होता है। फॉर वॉट पर्पज, टू प्रोवाइड नरिशमेंट और न्यूट्रिशन टू द डेवलपिंग एम्ब्रियो, उसको नरिशमेंट प्रोवाइड करने के लिए उसके पास रिजर्व फूड होता है। सो आई कैन इरेज दिस डायग्राम, नाउ वी विल डिस्कस फर्स्टली न्यूक्लियर एंडोस्पर्म, व्हाट आर इट्स कैरेक्टरिस्टिक, न्यूक्लियर एंडोस्पर्म क्या होता है। व्हाट हैपन इन दिस केस, डिविजन टेक्स प्लेस, डिविजन होती रहती है, एंड विच टाइप ऑफ डिविजन, फ्री न्यूक्लियर डिविजन, फ्री न्यूक्लियर डिविजन। इसमें कैसे डिविजन होती रहती है, फ्री न्यूक्लियर डिविजन होती रहती है। तो फ्री न्यूक्लियर डिविजन होने का मीनिंग क्या है, नो सेल वॉल फॉर्मेशन, नो सेल वॉल फॉर्मेशन, ओनली न्यूक्लियस डिवाइड रिपीटेडली, न्यूक्लियस डिवाइड करता रहता है, बहुत सारे न्यूक्लियस इकट्ठे हो जाते हैं बट उनकी सेल वॉल नहीं बनती आफ्टर दैट सेल वॉल फॉर्मेशन। वरना तो क्या होता है कि न्यूक्लियस डिवाइड होता है उसके बाद ही सेल वॉल बन जाती है, फिर न्यूक्लियस डिवाइड होता है साथ ही सेल वॉल बन जाती है। बट व्हाट हैपन इन न्यूक्लियस न्यूक्लियर एंडोस्पर्म, फ्री न्यूक्लियर डिविजन टेक्स प्लेस, कि बहुत सारे न्यूक्लियस बन जाते हैं लेकिन उनकी सेल वॉल अभी तक नहीं आई है। तो जब बहुत सारे न्यूक्लियस बन जाते हैं उसके बाद उनकी सेल वॉल आनी शुरू होती है, सो वी विल राइट हेयर सब्सिक्वेंटली, यानी उसके बाद सेल वॉल फॉर्मेशन टेक्स प्लेस, सब्सिक्वेंटली सेल वॉल फॉर्मेशन अक्कर, उसके बाद सेल वॉल फॉर्मेशन होती है इन केस ऑफ न्यूक्लियर एंडोस्पर्म। तो क्या होता है, लेट मी ड्रॉ डायग्राम। सबसे पहले ये क्या था, प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल थी और ये इसका प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस है, दिस इज PEN, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, एंड दिस इज PEC, प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल। सो रिपीटेड डिविजन्स आर देयर, फ्री न्यूक्लियर डिविजन्स आर देयर, तो बहुत सारे न्यूक्लियस ऐसे इकट्ठे हो जाते हैं, एंड देन व्हाट हैपन इन सेंटर, अ वैक्यूल इज देयर, सेंटर में एक बहुत बड़ा वैक्यूल आ जाता है, और इस बड़े बड़े वैक्यूल आने की वजह से ये सारे के सारे न्यूक्लियस दे मूव टुवार्ड्स पेरीफ्री, ये पेरीफ्री की तरफ चले जाते हैं, दे मूव टुवार्ड्स पेरीफ्री। ओके, देन व्हाट हैपन्स, आफ्टर सम टाइम दे फॉर्म देयर सेल वॉल, फ्री न्यूक्लियर डिविजन हो रही है पहले, तो उसके बाद ये क्या बना रहेंगे, अपनी सेल वॉल बना लेंगे, और इस तरह से बहुत सारी इसके अंदर क्या बन जाएंगी, सेल बन जाएंगी, इट विल बिकम नाउ सेलुलर एंडोस्पर्म। ओके, लाइक दिस,
इस तरह से होता है. सो व्हाट हैपेंस, फर्स्टली प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल इज देयर, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस इज देयर, देन फ्री न्यूक्लियर डिवीजन टेक्स प्लेस इन इट, एंड आफ्टर सम टाइम अ लार्ज वैक्यूल कम इन सेंटर विच पुश द ऑल न्यूक्लियस टुवार्ड्स पेरीफ्री. आफ्टर देन सेल वॉल फॉर्मेशन टेक्स प्लेस टुवार्ड्स ईच न्यूक्लियस एंड मैनी सेल्स आर फॉर्म्ड. नाउ आई विल ड्रॉ द डायग्राम ऑफ कोकोनट, ग्रीन कोकोनट. सभी ने नारियल पानी पिया है, मैं उसी का डायग्राम अभी बनाने जा रही हूँ. व्हाट हैपन्स इन दिस केस, सो हाँ यहीं पर ही बना देती हूँ. लाइक दिस डायग्राम इज देयर, एंड देन ये इसकी सेकेंड लेयर है. ओके, देन नेक्स्ट लेयर इज देयर. ओके, आफ्टर दैट नेक्स्ट लेयर इज देयर एंड इनसाइड इट फ्री न्यूक्लियस आर प्रेजेंट. ओके, सो व्हाट आर दिस स्ट्रक्चर. फर्स्ट दिस इज नोन एज एपिकार्प. इट इज नोन एज एपिकार्प. एपी मीन्स अपर, सबसे ऊपर वाली लेयर इज नोन एज एपिकार्प. देन दिस इज मीजोकार्प. इट इज मीजोकार्प विच इज फाइब्रस. जो कैसी होती है, फाइब्रस होती है. देन दिस इज नोन एज एंडोकार्प. एंडो मीन्स इनर, तो इनर जो लेयर है उसको हम बोलेंगे एंडोकार्प विच इज स्टोनी. स्टोनी मीन्स बहुत हार्ड होती है, बहुत सख्त होती है, रिजिड होती है. एंड देन दिस इज नोन एज सेलुलर एंडोस्पर्म. इट इज सेलुलर एंडोस्पर्म विच इज वाइट कर्नल. विच इज वाइट कर्नल. डू यू रिमेम्बर दैट नारियल जो हम खाते हैं, वो वाला नारियल जो दुर्गाष्टमी वाले दिन आपको प्रसाद के रूप में मिलता है, दैट नारियल वाइट पार्ट जो होता है, दैट वाइट कर्नल इज नोन एज सेलुलर एंडोस्पर्म. अब जो नारियल पानी होता है, लिक्विड जो पार्ट है जिसको हम नारियल पानी बोलते हैं, दैट इज नोन एज फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म. फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म. इट मीन्स इन कोकोनट बोथ टाइप ऑफ एंडोस्पर्म्स आर प्रेजेंट, सेलुलर एंडोस्पर्म एंड फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म. इट इज़ वेरी न्यूट्रिशियस फॉर अस. यू शुड ड्रिंक दैट कोकोनट वाटर एंड यू शुड ईट दिस कोकोनट. सो दिस एपिकार्प दैट इज द अपर कवरिंग, देन मिजोकार्प विच इज फाइब्रस लेयर, देन एंडोकार्प विच इज स्टोनी लेयर, एंड देन सेलुलर एंड फ्री न्यूक्लियर बोथ टाइप ऑफ एंडोस्पर्म्स आर प्रेजेंट. फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म इज दैट नारियल पानी एंड सेलुलर एंडोस्पर्म इज दैट वाइट कर्नल. सो दिस स्ट्रक्चर इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जाम. एग्जामिनर इस क्वेश्चन को पूछ लेता है कि एक्सप्लेन द एंडोस्पर्म फॉर्मेशन इन केस ऑफ कोकोनट. सो इज इट क्लियर एवरीबडी दैट न्यूक्लियर एंडोस्पर्म कैसा होता है. इसके अंदर फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होती है, नो सेल वॉल फॉर्मेशन, बट आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ ऑल न्यूक्लियाई देन सेंट्रल वैक्यूल इज देयर विच पुश ऑल द न्यूक्लियाई टुवार्ड्स पेरीफ्री. आफ्टर दैट सेल वॉल फॉर्मेशन टेक्स प्लेस एंड देन स्ट्रक्चर ऑफ कोकोनट इज देयर. क्लियर. नाउ नेक्स्ट वी विल डिस्कस सेलुलर एंडोस्पर्म. लेट मी रेज दिस डायग्राम एंड देन वी विल डिस्कस सेलुलर एंडोस्पर्म. सो वट यू विल राइट इन केस ऑफ सेलुलर एंडोस्पर्म. नेम इज टेलिंग सेलुलर एंडोस्पर्म. इट मीन्स यहाँ पे भी डिवीजन तो होंगी बट साथ के साथ क्या बनती रहेगी, सेल वॉल बनती रहेगी. सो डिवीजन अकर्स, डिवीजन इज देयर विद सेल वॉल फॉर्मेशन. सेल वॉल फॉर्मेशन की जैसे जैसे न्यूक्लियस डिवाइड करेगा साथ साथ उसके अंदर क्या आती रहेगी, सेल वॉल भी बनती रहेगी. सपोज दिस इज आवर प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल. इसके अंदर है प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस. देन इट विल डिवाइड इंटू टू. ये किस में डिवाइड हो जाएगी, टू में. इट डिवाइड इंटू टू सेल्स. ओके, अब ये दो सेल में डिवाइड होगी. नाउ देन इट विल डिवाइड इंटू फोर सेल. रिपीटेडली माइटोटिक डिवीजन हो रही है ना, 1, 2, 3, 4. रिपीटेडली माइटोटिक डिवीजन टेक्स प्लेस एंड अलोंग विद डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस सेल वॉल फॉर्मेशन ऑल्सो टेक्स प्लेस. सो दिस इज द सेलुलर एंडोस्पर्म एंड इट्स एग्जाम्पल इज, ये किसके अंदर होता है,
पिट्यूनिया, पिट्यूनिया का बड़ा ही ब्यूटीफुल फ्लावर होता है, एंड सेकंड इज धतूरा, पिट्यूनिया एंड धतूरा। इन दोनों ही प्लांट्स के अंदर सेलुलर एंडोस्पर्म बनता है। एंड न्यूक्लियर का मैंने क्या एग्जांपल दिया तुम्हें, कोकोनट। वी हैव डन इट्स डायग्राम ऑल्सो, इट्स एग्जांपल इज कोकोनट। क्लियर? सो सेलुलर एंडोस्पर्म इज कंप्लीटेड। नेक्स्ट वी आर डूइंग हेलोबियल एंडोस्पर्म। हेलोबियल एंडोस्पर्म इज ऑल्सो नोन एज मिक्सड टाइप, इट इज ऑल्सो नोन एज मिक्सड टाइप एंडोस्पर्म, बिकॉज ये सेलुलर एज वेल एज न्यूक्लियर दोनों का ही मिक्सचर है, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज मिक्सड टाइप। सो इन केस ऑफ हेलोबियल एंडोस्पर्म व्हाट हैपन्स, इन केस ऑफ हेलोबियल एंडोस्पर्म प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस इज देयर, एंड दिस प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस moves towards chalazal pole, moves towards chalazal pole. वो chalazal pole की तरफ move कर जाता है, कौन? Primary endosperm nucleus. Then it divide, ये divide करता है, it divides chalazal and micropylar सेल। ये क्या करता है, एक तरफ तो चलाजल एंड पे सेल बना लेता है और एक तरफ माइक्रोपाइलर, दो सेल बन जाती है। माइक्रोपाइलर सेल कैसी होती है, लार्जर, और चलाजल सेल कैसी होती है, स्मॉलर। ओके, सो फर्स्टली प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस था यहाँ पे इस तरह से। ओके, फिर ये इट मूव टुवर्ड्स चलाजल एंड, उसके बाद क्या होता है, इसके अंदर डिविजन होगी, ट्रांसवर्स सेल फॉर्मेशन। ये बात इसमें जरूर लिखनी है तुम्हें, व्हाट यू विल राइट, ट्रांसवर्स सेल फॉर्मेशन, ट्रांसवर्स सेल फॉर्मेशन अकर, ट्रांसवर्स सेल फॉर्मेशन अकर। सो इट डिवाइड माइटोटिकली एंड व्हाट हैपन्स, टू सेल्स आर फॉर्म्ड, वन इज लार्जर एंड वन इज स्मॉलर, वन इज लार्जर एंड वन इज स्मॉलर। लार्जर वन इज नोन एज माइक्रोपाइलर, स्मॉलर वन इज नोन एज चलाजल। तो हम इसको लिखेंगे, इट इज माइक्रोपाइलर सेल मीन्स टुवार्ड्स माइक्रोपाइलर एंड, एंड इट इज चलाजल सेल टुवार्ड्स चलाजल एंड। ओके, एंड आफ्टर दैट व्हाट हैपन्स, चलाजल सेल डजंट डिवाइड फर्दर, जो चलाजल सेल है इट डजंट डिवाइड फर्दर, डजंट डिवाइड फर्दर, ये आगे डिवाइड नहीं होती है। ओके, सो लेट मी राइट हियर, चलाजल सेल डजंट डिवाइड फर्दर, ये आगे डिवाइड नहीं होती है। तो फिर ये क्या करने वाली है, डिवाइड नहीं होगी तो व्हाट इट विल डू, इट विल एक्ट एज होस्टोरियम, इट एक्ट्स एज होस्टोरियम, ये होस्टोरियम का काम करेगी। होस्टोरियम क्या भाई, इट प्रोवाइड नरिशमेंट, जो किस चीज़ में हेल्प करता है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने में, नरिशमेंट प्रोवाइड करने में हेल्प करता है। ओके, सो व्हाट हैपन इन केस ऑफ माइक्रोपाइलर एंड, इन माइक्रोपाइलर सेल, इन माइक्रोपाइलर सेल फ्री न्यूक्लियर डिवीजन अकर, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन अकर। ओके, सो लेट मी एक्सप्लेन इट अगेन वन बाय वन दिस स्टेप। व्हाट हैपन्स, दिस प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस मूव टुवर्ड्स चलाजल पोल। हमने देखा कि ये जो डायग्राम था फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो सेल का, इस तरह से डायग्राम था, सेंटर में तो ये पोलर न्यूक्लियाई थे एंड यहाँ पे वो डीजेनरेट एंटीपोडल हो गए थे, यहाँ पे डीजेनरेट सिनर्जिड था और यहाँ पे क्या था, जाइगोट था। वॉट इज जाइगोट, और ये क्या बन गया था, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस था और ये प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल थी, एंड दिस एंड इज चलाजल एंड, ये कौन सा एंड था, चलाजल, और जिधर जाइगोट था वो कौन सा एंड था, माइक्रोपाइलर एंड। तो क्या होता है हेलोबियल एंडोस्पर्म में, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, दिस न्यूक्लियस मूव टुवर्ड्स चलाजल पोल, ये चलाजल पोल की तरफ चला जाता है, चलाजल एंड की तरफ चला जाता है, एंड देन इट डिवाइड, ये डिवाइड कर देता है इस सेल को, चलाजल वाली सेल अलग कर देता है और माइक्रोपाइलर एंड वाली सेल
अलग कर देता है. एंड दिस चलाजल सेल इज स्मॉलर, माइक्रोपाइलर सेल इज लार्जर. एंड ये सब हो रहा होता है तो साइड साइड में फिर सेल वॉल फॉर्मेशन भी हो रही है, ट्रांसवर्स डिवीजन होकर ट्रांसवर्स सेल फॉर्मेशन हो रही है. एंड देन व्हाट हैपन्स, दिस चलाजल सेल स्टॉप डिवाइडिंग, ये डिवाइड नहीं करती है एंड इट एक्ट एज होस्टोरियम. माइक्रोपाइलर सेल के अंदर क्या होता है, माइक्रोपाइलर एंड के तरफ जो सेल है उसके अंदर क्या होता है, इट डिवाइड बाय फ्री न्यूक्लियर डिवीजन. इट डिवाइड बाय फ्री न्यूक्लियर डिवीजन, ये फ्री न्यूक्लियर डिवीजन से डिवाइड करना शुरू कर देती है. सो हेलोबियल एंडोस्पर्म में क्या हुआ, दोनों ही तरह की डिवीजन दिखाई दे रही है, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन ऑल्सो एंड सेलुलर डिवीजन आर ऑल्सो देयर. एंड दिस टाइप ऑफ हेलोबियल एंडोस्पर्म आई एक्सप्लेन नाउ. एंड इससे पहले हमने सेलुलर एंडोस्पर्म किया और हमने किया न्यूक्लियर एंडोस्पर्म. क्लियर? नाउ लास्ट टॉपिक फॉर टुडे इज, सो एंडोस्पर्म फॉर्मेशन इज ऑफ थ्री टाइप्स. कौन कौन से टाइप्स है? न्यूक्लियर एंडोस्पर्म, सेकेंड वन इज सेलुलर एंडोस्पर्म एंड थर्ड वन इज हेलोबियल एंडोस्पर्म. ओके, न्यूक्लियर एंडोस्पर्म एग्जाम्पल इज कोकोनट विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर बोर्ड एग्जाम. सो वॉट हैपन्स, एंडोस्पर्म जो होता है ये दो तरह से नरिशमेंट में रोल प्ले करता है. इन सम सीड्स और इन सम प्लांट्स इट कंज्यूम्ड कंप्लीटली, कंज्यूम्ड कंप्लीटली बिफोर सीड जर्मिनेशन, बिफोर सीड जर्मिनेशन. सीड जर्मिनेशन से पहले ही सारा एंडोस्पर्म एम्ब्रियो खा जाता है, मीन्स एम्ब्रियो सारा फूड खा जाता है एंडोस्पर्म का, बहुत भूख लगी ना उसे. तो सेकंड केस क्या हो सकता है कि कुछ ऐसे अच्छे एम्ब्रियो होंगे जो सोचेंगे कि नहीं थोड़ा बहुत छोड़ देते हैं हम, किसके लिए, सीड के लिए. तो ऐसे केस में एंडोस्पर्म परसिस्ट करता है, क्या करता है, परसिस्ट यानी बचा रहता है. एंडोस्पर्म परसिस्ट अप टू सीड जर्मिनेशन, परसिस्ट अप टू सीड जर्मिनेशन, कि सीड जब जर्मिनेट होता है उसके लिए भी फूड छोड़ देता है वो थोड़ा बहुत, कि थोड़ा बहुत वो एम्ब्रियो खुद खा लेता है, थोड़ा बहुत किसके लिए छोड़ देता है, सीड के लिए, वो अच्छे वाला एम्ब्रियो है ना, वो दूसरों के भी सोच रहा है. तो कंज्यूम्ड कंप्लीटली इन केस ऑफ व्हाट, पीज, मटर, ओके, ग्राउंड नट. व्हाट इज ग्राउंड नट? मूंगफली जो आजकल तुम खा रहे हो सभी, एंड बीन्स. इन दीज प्लांट्स एंडोस्पर्म इज कंज्यूम्ड कंप्लीटली बाय द एम्ब्रियो, नो एंडोस्पर्म इज लेफ्ट फॉर अप टू द सीड जर्मिनेशन. बट इन सम केसेस लाइक कोकोनट एंड कैस्टर, कोकोनट और कैस्टर के केस में क्या होता है, एंडोस्पर्म परसिस्ट करता है अप टू सीड जर्मिनेशन, परसिस्ट अप टू सीड जर्मिनेशन. ओके, सो दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ दीज टू थिंग्स. सो एंडोस्पर्म फॉर्मेशन और एंडोस्पर्म टॉपिक इज completed. So today I will give you one question, you have to do it yourself, and this question is from today's topic only. Aaj ke hi topic se tumhe question diya jayega, tomorrow I will ask its answer. So question is what, first question you can say, or today's question I will write, today's question. Which is homework for you. What is that question? That in which plant, or you can say in which of following, endosperm persists, endosperm persists up to seed germination, up to seed germination. Okay, this is your question. Now I am giving you option A, B, C and D. First option is your P, second is beans, third one is castor and fourth one is groundnut. Okay, so tomorrow I will ask this question, that in which of following plant endosperm persists up to
सीड जर्मिनेशन, किस प्लांट में एंडोस्पर्म सीड जर्मिनेशन तक परसिस्ट करता है. ओके, सो दिस वॉज ऑल अबाउट टूडेज टॉपिक, दैट डबल फर्टिलाइजेशन एंड एंडोस्पर्म फॉर्मेशन. आई होप यू अंडरस्टूड इट वेरी इजिली एंड यू विल प्रिपेयर इट प्रॉपरली फॉर योर एग्जाम. सो टुमोरो वी आर गोइंग टू डिस्कस दैट एम्ब्रियो फॉर्मेशन. आज हमने फर्स्ट स्टेप कर लिया पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स में, दैट एंडोस्पर्म फॉर्मेशन. नेक्स्ट स्टेप इज एम्ब्रियो फॉर्मेशन, विच इज ऑल्सो नोन एज एम्ब्रियोजेनी. सो टुमोरो और इन आवर नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस एम्ब्रियो फॉर्मेशन इन बोथ डाइकोट एंड मोनोकोट. थैंक यू एवरीबडी.